अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, ये मैंने बोला था आपको, जो बंदा कमेंट करेगा इंशाल्लाह उसको राज़ी में ट्राई करूँगा जिसने फॉलो किया होगा। मेरे भाई ये भाईजान कमेंट करते हैं जी, भाईजान मेरे पास पट्टा है, मतलब शार साहब को बताता हूँ, इनका नाम है जी अल्लाह दिता साहब है। ये कहते हैं जी मेरे पास पट्टा है, जंगली भी नहीं है और फिर भी वो डर करता है। उसको डर हमने कैसे ख़त्म करना है मेरे भाई, उसका तरीकाकार मैंने वैसे CBA बर्ड्स यूट्यूब चैनल है मेरा, उसके ऊपर अपलोड किया हुआ है। यहाँ पर फिर मैं बता देता हूँ मेरे भाई, आपने करना क्या है, एक रश वाली जगह के ऊपर तितर को मोटा कपड़ा लगाकर आपने वहाँ पर रख देना है। हफ्ता एक आपने वहाँ पे रखना है। फिर आपने क्या करना है, फिर अगले हफ्ते आपने थोड़ा सा बारीक कपड़ा जो होता है वो उसको लगाकर उसी जगह हैंग करना है। एक जगह वो बार बार जगह चेंज नहीं करनी। फिर मेरे भाई आपने उसी रश वाली जगह के ऊपर वो हफ्ते बाद आपने फिर जाली वाला कपड़ा उसको लगा के आपने वहाँ पे रख देना है। फिर जाली वाला जो कपड़ा है ना वो 2 हफ्ते चलेगा। वो 2 हफ्ते चलने के बाद फिर आपने एक साइड से ऊपर जाली वाला कपड़ा उठाना करना है, आधा आधा करके उठाना है। ये कह लेंगे ये तो महीने का प्रोसीजर है, तो इंशाल्लाह आपके तितर का जो डर है ना वो ख़त्म हो जाएगा। और दूसरा तरीका जो है ना, वो अगर भाई कहेंगे तो वो भी कमेंट करके बताएंगे। अगर दूसरा तरीका वो जल्दी सेट करने वाला, वो मेरे भाई वो भी शेयर कर दूंगा। वो भाइयों ने कमेंट करने तो बताएंगे तो मैं कर दूंगा, वो भी बता दूंगा आपको।